मानसून सीजन में यानी कि जून से सितंबर के बीच इंडिया के वेस्टर्न कोस्ट पे तो काफी अच्छी बारिश होती है, लेकिन कोरोमंडल कोस्ट यानी कि तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश के कोस्टल एरियाज में काफी कम बारिश होती है। इसका पहला रीजन ये है कि जब साउथ वेस्ट मानसून की बे ऑफ बंगाल ब्रांच इंडियन सब कॉन्टिनेंट की तरफ ट्रेवल करती है तो ये कोरोमंडल कोस्ट और ईस्टर्न घाट्स के पैरेलल निकल जाती है और ये आगे चलकर म्यांमार की अराकान हिल से टकराकर इंडियन सब कॉन्टिनेंट की तरफ डिफ्लेक्ट करती है, जिसे नॉर्थ ईस्ट और इंडिया के नदर्न प्लेन्स में तो अच्छी बारिश होती है लेकिन कोरोमंडल कोस्ट पर ना के बराबर बारिश होती है। इसका दूसरा रीजन है कि कोरोमंडल कोस्ट साउथ वेस्ट मानसून की अरेबियन सी ब्रांच के रेन शेडो एरिया में आता है, जिससे मानसून की इस ब्रांच से भी यहाँ बारिश नहीं हो पाती है।